أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون أيها المشهد العظيم همارا سلام رضا، صابر، وافی، راضی، قالی، زکی، سلطان، سامن، زامن اور ابو الحسن ثانی، یہ ہیں القاب علی ابن موسیٰ رضا کے جن کی ذریح مبارک ہماری نظروں کے سامنے ہے. آپ کا ایک منفرد اور مخصوص لقب غریب الغربا بھی ہے. کلام عرب میں بے وطن اور مسافر کو غریب کہتے ہیں. آپ کی ولادت 12 ذی‌قعدہ 148 ہجری مدینہ منورہ میں ہوئی. آپ کی شہادت 204 ہجری میں واقع ہوئی. آپ کے والد امام موسیٰ ابن جعفر ہیں جن کا روضہ کاظمین عراق میں ہے. آپ کی والدہ کا اسم مبارک تقتم ہے اور لقب نجمہ، طاہرہ اور سلمہ ہے. آپ کی مدت امامت 20 برس ہے جو 183 ہجری سے 203 ہجری تک محیط ہے. آپ کا دور عباسی حکمرانوں کا دور تھا. عباسی خلیفہ مامون الرشید نے مدینے سے آپ کو طوس طلب کیا. آپ نہیں چاہتے تھے کہ اپنا وطن چھوڑیں. مہول شیبانی کا بیان ہے کہ جب وہ ناگوار وقت آن پہنچا کہ حضرت علی ابن موسیٰ رضا کو جبرن مدینے کو خیر باد کہنا پڑا تو آپ اپنے جد علی ابن الحسین کی تاسی کرتے ہوئے اپنے جد بزرگوار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک سے ودا ہوئے اور فرمایا کہ اب آپ کی قبر مبارک کی دوبارہ زیارت نہ کر سکوں گا. رجب 200 ہجری میں مدینہ منورہ سے طوس کے سفر پر روانہ ہوئے. یہ وہ سال تھا کہ آپ علم و عمل کے لافانی نقوش چھوڑ کر تنے تنہا مسافرت کے لیے نکل پڑے. امام رضا نے اپنے دور میں بیش بہا گراں قدر علمی خدمات انجام دیں. آپ کی مشہور ترین کتب رسالہ ذہبیہ، درطب، عیون اخبار رضا، صحیفۃ الرضا، محض الاسلام، ابن سنان کے مسائل کا جواب، علل ابن شازان ہیں. آپ مدینے سے مکے تشریف لائے، طواف خانہ کعبہ کے مقدس ترین فریضے کو انجام دیا. وحدانیت پر خطبہ دیتے ہوئے آپ فرماتے ہیں، خدا لطیف ہے، خبیر ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، یکتا ہے، یگانا ہے، بے نیاز ہے، اسے کسی نے نہیں جنا اور نہ اس نے کسی کو جنا ہے، نہ کوئی اس کے مانند ہے اور نہ کوئی اس کا شریک ہے، یہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے. خدا کی اولین عبادت اس کی معرفت ہے اور خدا کی معرفت کا مقصد اسے ایک جاننا ہے، یعنی توحید کا اقرار کرنا ہے، جس کی بنیاد یہ ہے کہ اس کی کوئی صفت اس کی ذات کے علاوہ نہیں ہے. تمام عقول اس پر گواہ ہے کہ ہر مخلوق اپنے خالق کی گواہ ہے کہ اس نے ہی اس کو خلق کیا ہے. اس کی ذات واجب الوجود اور لوگوں کی ذات ممکن الوجود ہے. اسی طرح اس نے اپنی ازلی و ابدی ہستی کو مخلوق کی تخلیق کے ذریعے الگ کیا ہے، کیونکہ مخلوق کو پیدا کرنے کی ابتدا اس نے کی ہے، جو اس بات کی دلیل ہے
کہ خود اس کے لیے کوئی ابتدا نہیں ہے۔ اللہ کے نام اس کے کام کی معرفت کا پتہ دیتے ہیں، جبکہ اس کی ذات حقیقت ہے اور مخلوق اس سے الگ ہے۔ یہود و نصارہ کے فلاسفہ اور بعض اہل عرفان و اہل کشف اپنی راہ سے بھٹک گئے ہیں، ان کی تمام راہیں مسدود ہو چکی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ ایسا ہے، وہ اس لیے موجود تھا، وہ کب سے تھا، کہاں ہے، وہ کس طرف ہے، کب تک ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے لیے تشبیہ دی، اس کے لیے سبب تراشا، وقت میں مقید کیا اور اس کے لیے ظرف قرار دیا اور اس کے لیے انتہا کو قرار دیا اور اس کا ایک انجام تصور کیا۔ یہ تصورات خدا کے علاوہ کسی اور ہستی کے لیے تو ممکن ہو سکتے ہیں، لیکن خدا کے لیے نہیں، کیونکہ اس طرح یہ لوگ خدا کی ذات کے تجزیے کے قائل ہو گئے ہیں، اور جو اس کے تجزیے کے قائل ہو جائے، گویا اس نے ذات کے علاوہ کچھ صفات اس کے لیے مقرر کر لیے ہیں، اور جو کوئی خدا کو اس طرح جانے گا وہ ملحد اور منکر ہے۔ بے شک اس کی ذات بے نیاز ہے، اسے کسی کی کوئی حاجت نہیں ہے۔ آپ بصرہ اہواز سے ہوتے ہوئے نیشاپور پہنچے، جہاں کے باشندوں نے آپ کی علم دوستی سے ایسی عقیدت کا اظہار کیا جس کی نظیر فارس کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ خلیفہ وقت مامون الرشید نے استقبال کیا اور آپ کو ولی عہد مقرر کیا۔ یہ منصب پا کر آپ مسرور نہیں ہوئے اور خلیفہ وقت سے یہ کہہ دیا تھا کہ مجھے امور سلطنت سے کوئی سروکار نہ ہوگا، نہ میں کسی کو معین اور نہ کسی کو معزول کروں گا۔ سجدوں سے ان کے حق کی گواہی بھی ہو گئی، ان کی نماز امر الٰہی بھی ہو گئی، ہر قول سے جو علم پناہی بھی ہو گئی، حیران ان کو دیکھ کے شاہی بھی ہو گئی، ایسے مطیع حق میں۔ امام رضا ہنری صلاحیتوں کا ایک بیش بہا سرمایہ ہے۔ کاشی کاری اور مینا کاری کا 800 برس پرانا نمونہ ہے، جو لوگوں کے لیے ایک جیگتی جاگتی عشق کی مثال ہے۔ حرم میں فن تعمیر، کاشی کاری اور مینا کاری کا کام ہنرمندوں کی مدت اور فنکاری کا شاہکار ہے۔ قبر مطہر کے اندرونی گنبد میں جو کاشی کاری کی گئی ہے، یہ علم ریاضی کے اصولوں کے عین مطابق ہے۔ دنیا میں بہت کم کام ایسا دیکھنے میں آیا ہے۔ اس قسم کی ہنری صلاحیت اس وقت ممکن ہے جب کوئی ہنرمند عشق کی انتہائی منزل پر پہنچتا ہے، تب اس کے کام کا رمز الہامی صورت میں ظاہر ہوتا ہے۔ نقش عشق ہر کونے
और हर जाविये से आया है। तमाम कदीम और जदीद दीवारें यकसां हुनरमंदी की दलील हैं। ये एक तारीखी फन भी है। 800 साल कबल नक्काशी और मीनाकारी का काम करने वाले और आज के जदीद नक्काश में एक पलक झपकने का भी फ़र्क महसूस नहीं किया जा सकता है। मशरक़ी ईरान में फन काशिकारी को ज़माना तैमूरी में उरूज हासिल हुआ। उसी ज़माने में इस्लामी फन तामीर को भी बेपनाह फ़रोग मिला। हुनरमंदों की तमाम सलाहियतें बेपर्दा होकर हरम की दीवारों से जलवानुमा हैं। काशिकारी में रंग का इस्तेमाल नहीं किया गया है, बल्कि रंगीन काशी के टुकड़ों से काम की तकमील हुई है। इब्तिदा से आज तक जितने भी हुनरमंदों ने इस काम में हिस्सा लिया है, उसमें उनकी यकसानियत की तारीख बेमिसाल है। आस्तान कुद्स ने इन तमाम उमूर को, जो बज़ाहिर नामुमकिन नज़र आते थे, मुमकिन कर दिखाया। हुनरमंदों ने इस काम को सीना ब सीना महफूज और आने वाली नस्लों को मुंतकिल किया है और अपने इश्क और मोहब्बत के जज्बे को इमाम रज़ा की खिदमत में पेश किया है। आशिकान इमाम रज़ा, जिनमें बादशाहान सल्तनत, रऊसा और तज्जार भी थे, उन्होंने जो हदिये इमाम रज़ा की खिदमत में नज़र किए, वो नवादरात गुम्बद के अंदरूनी अतराफ में 9 खानों में महफूज हैं। ये नफीस जवाहरात एक बक्स की सूरत में दीवारों पर नस्ब हैं। आस्तान कुद्स के पास इन तमाम जवाहरात की फहरिस्त मौजूद है, जिससे मालूम होता है कि ये तोहफे किन बादशाह ने वक्त की तरफ से नज़र किए गए थे। इमाम रज़ा के अकीदतमंदों ने इन जवाहरात की कीमत का अंदाज़ा किए बग़ैर इनकी खिदमत में पेश किए। इन जवाहरात का तखमीना लगाना नामुमकिनात में से है। वो जवाहरात जो देखे जा सकते हैं, इस ख़जाने की एक कलील मकदार है। ज़रीह पर कुरानी आयात और ज़ियारात लिखी गई हैं। ये खालिस सोने के पानी से नक्श की गई हैं। जो सोना दरवाज़ों, मीनारों, गुम्बद और ज़रीह की तामीर में सर्फ हुआ है, उससे कई गुना ख़जाना ऐसा है जो अभी इस्तेमाल में नहीं लाया गया है। मरकज़ में कब्र मुतहर के ऊपर असली गुम्बद है। ये गुम्बद ईरान के इस्लामी फ़न मेमारी और हुनरमंदी का आला तरीन नमूना है। इसकी बुलंदी 31 मीटर और गोलाई 20 मीटर है। गुम्बद के चारों तरफ इस ज़माने के मशहूर खत्तात अली रज़ा अब्बास के खत में एक बहुत नफीस कतबा नक्श है। पहला गुम्बद 515 हिजरी में सुल्तान संजर सलजूकी के हुक्म से उसके वज़ीर शर्फुद्दीन कुमी की हिदायत पर तामीर हुआ। सफ़वी दौर में शाह तहमासिब के अहद में 932 हिजरी में गुम्बद की काशीकारी की गई और टाइलों को सोने की ईंटों से तब्दील किया गया। जिस वक्त उज़्बकों ने मशहद मुक़द्दस पर कब्ज़ा किया, अब्दुल मोमिन ने हरम मुतहर को लूट कर सोने पर कब्ज़ा कर लिया। 1016 हिजरी में शाह अब्बास सफ़वी कबीर ने इमाम रज़ा की मोहब्बत में इस्फहान से मशहद पैदल सफ़र किया। ये सफ़र 26 दिन में तय किया। उसी वक्त शाह अब्बास सफ़वी ने गुम्बद को दोबारा सोने की ईंटों से मुज़य्यन किया। ईरानी फ़न मेमारी का उसूल है कि गुम्बद को दो मीनारों के दरमियान बनाते हैं। ऐवान नादरी वाले मीनार को शाह तहमासिब ने दोबारा तामीर किया। इसके बाद 1142 हिजरी में नादिर शाह के हुक्म से सोने की ईंटों से तामीर किया। इसकी बुलंदी 40.5 मीटर है और चौड़ाई 13 मीटर है। दूसरा मीनार ऐवान अब्बासी के किनारे पर वाक़या है और ये 1146 हिजरी में नादिर शाह के हुक्म से बनाया गया। इसकी बुलंदी 35 मीटर है। सोने की ईंटों से अलमासी शक्ल में तामीर किया गया है। इमाम मूसा इब्न रज़ा के हरम मुतहर में पाकीज़गी का ख़ास ख्याल रखा जाता है। यूं तो हरम के बैरूनी हिस्सों में हर वक्त सफाई के उमूर की निगरानी सख्ती से की जाती है, हरम के अंदर और ज़रीह मुबारक में इस काम को अंजाम देने के लिए एक मखसूस रूह परवर तकरीब मुनाकिद होती है। उस वक्त
हरम के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। इस तकरीब को गुबार रूबी कहा जाता है। ये तकरीब कदीमी है। इस बाबरकत और रूहानी रस्म में शिरकत के ख्वाहिशमंद हजरात एक तवील मुद्दत तक अपनी बारी के आने का इंतज़ार करते हैं। इस तकरीब में जो अफराद शिरकत करते हैं वो ईरान के जैयद उलमा, स्कॉलर, मदारिस के असातिज़ा, तज्जार, मुसल्ला अफवाज के नुमाइंदे, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर और मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले खुशकिस्मत अफराद हैं जिन्हें यह सआदत नसीब होती है। ईरान के रहबर मुअज़्ज़म आयतुल्ला सैयद अली ख़ामेनेई तहरान से तशरीफ़ लाते हैं और गुबार रूबी की इस रस्म में खुद शामिल होते हैं। रस्म का आगाज मखसूस किस्म की झाड़ुओं की तकसीम से शुरू होता है। कालीन पर से गर्द की सफाई की जाती है। ज़रीह के अंदरूनी और बैरूनी हिस्सों को पानी और अरक गुलाब से गुसल दिया जाता है। तमाम अफराद सफ़ेद रंग के कपड़ों में मलबूस और हाथों में दस्ताने पहनकर ज़रीह के अंदर दाखिल होते हैं। गर्द को पहले साफ़ किया जाता है, उसके बाद मखसूस और ख़ालिस इतरियात और मुख्तलिफ अनवाए अकसाम की खुशबुओं को ज़रीह की जालियों पर लगाया जाता है। कब्र मुबारक को बोसा देते हैं। तमाम अफराद कब्र मुतहर के गिर्द खड़े होकर तिलावत कुरान करीम की इज्जत हासिल करते हैं। इस सआदत को अदा करने पर अपने माबूद का शुक्र बजा लाते हैं। जून खुद ईसौर खरदान एज यकीन दार गुजाश्तंद एज मकान एज मकीन यारो बिन सर रो तू मैदानी व बस खस्तगान इश्क रो फरियाद रस। सूरह तौबा आयत 20 में इरशाद है, जो लोग ईमान लाए और अल्लाह के वास्ते उन्होंने तर्क वतन किया और अल्लाह की राह में अपनी जान व माल से जहाद किया, वो दर्जे में अल्लाह के नज़दीक बहुत बड़े हैं। यही लोग पूरे कामयाब हैं। इनका रब इनको बशारत देता है अपनी तरफ से बड़ी रहमत और रजामंदी की, और जन्नत के ऐसे बागों में उनके लिए दायमी नेमत होगी और जिनमें ये हमेशा हमेशा रहेंगे। बिलाशुबा अल्लाह के पास बड़ा अजर है। खासान रब जो इनके अबो जद हैं सब के सब, ये भी हैं खानदान रिसालत में मुंतखब। इनका हर एक अमल है सरापा रजाए रब। हासिल है मुस्तफा से अजमत नसब, हक्का वही हशम है वही है बका की शान। है परतवे रसूल मशहद खुरासान के जुनूब में हजार मस्जिद नामी पहाड़ के दामन में वाक़ है। आज जिस जगह पर हरम मुतहर है ये हमीद बिन कहतबा के घर के बागात में से एक था जो तूस का हुक्मरान था, और ये सना आबाद गांव कहलाता था और तूस से 24 किलोमीटर के फासले पर था। सरजमीन तूस में कई जैयद उलमा पैदा हुए जिनमें इमाम अबू हामिद गजाली और ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी भी शामिल हैं। इमाम रजा की तदफीन के बाद ये जगह मशहद कहलाई जाने लगी, जिसका मतलब है शहादत गाह।
शहर के मरकज में इमाम अली इब्न मूसा रज़ा का अजीम शान रोज़ा है, जहाँ दुनिया से लाखों की तादाद में ज़ायरीन आते हैं और इस मलकूती बारगाह से मुशर्रफ़ बज़ियारत होने के साथ इज़्न परवरदिगार से इस जगह की इल्मी और रूहानी करामात से फैज़याब होते हैं। रोज़ा इमाम रज़ा को हर दौर में वक्त के जदीद तकाज़ों के मुताबिक तौसी दी जाती रही है। ये कदीमी अक्स रोज़ा इमाम रज़ा में मुख्तलिफ सहनों के हैं। ज़ायरीन की सहूलतों को मद्दनज़र रखते हुए इनमें भी तब्दीली की गई और इन्हें कुशादा किया जाता रहा। ये ज़रिए मुबारक के कदीम अक्स हैं जो अब यकसर दूसरी शक्ल में आज हमारे सामने मौजूद हैं। आस्ताना कुद्स रिज़वी के तहत रोज़ा इमाम रज़ा में तामीर का काम जारी है। ये इसका जदीद तरीन नमूना है। मुल्की और गैर मुल्की ज़ायरीन का इंतज़ाम इदारे के अव्वलीन फ़राइज़ में से एक है। बेपनाह हुजूम और जगह की तंगी के बायस मज़ीद वसी व अरीज़ सहन रोज़े के चार कोनों पर तामीर किए गए हैं। उनके नाम ये हैं: सहन कौसर, सहन हिदायत, सहन रिजवान और सहन गदीर। ट्रैफिक को रमा रखने के लिए ज़ेर ज़मीन कुशादा रास्ते बनाए गए हैं ताकि पैदल चलने वाले ज़ायरीन को किसी भी मुमकिन हादसे का शिकार न होना पड़े। अब हम सहन इमाम खुमैनी से हरम में दाखिल हो रहे हैं। सहन की तामीर इनकलाब के बाद हुई। ये सहन हरम के जुनूब मशरक़ी समत में मस्जिद गौहरशाद और मरकज़ी अजायब घर के दरमियान है। इबादत, इज्तिमाआत, जश्न विलादत आइम्मा और दीगर मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए यह सहन मखसूस है। हर शब जुमा दुआए कुमैल इसी सहन में पढ़ी जाती है। सहन के बाएं जानेब मस्जिद गौहरशाद है। ये एक कदीमी मस्जिद है। ये मस्जिद शाहरुख तैमूरी की जौजा गौहरशाद ने 821 हिजरी में तामीर की थी, इसीलिए इसका नाम मस्जिद गौहरशाद है। यहाँ एक कदीम मिंबर है जो अखरोट और नाशपाती की लकड़ी से तैयार किया गया है। इस मिंबर की खसूसियत यह है कि इसमें कील कांटे का इस्तेमाल से गुरेज किया गया है। इस मिंबर को साहिबुज़्ज़मां मिंबर कहते हैं। जिस जगह ये मिंबर रखा है उसे शबिस्तान कहते हैं। सहन खुमैनी के दाएं जानिब कुरान म्यूज़ियम है, जहां दुनिया के कदीम तरीन कुरानी नुस्खे महफूज हैं। कुरान म्यूज़ियम की इमारत जदीद और कुरानी नुस्खे कदीम हैं। 1985 में तामीर होने वाली ये इमारत दो मंजिलों पर मुश्तमिल है। इस म्यूज़ियम में कुरान के नफीस तरीन खत्ती नुस्खे मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक गुज़श्ता मुख्तलिफ अदवार से है। कीमती और नादिर नुस्खे खत्ते कूफी में भी मौजूद हैं, जो ख़ानदान रसालत से मंसूब हैं। सहन खुमैनी के दाएं जानिब मरकज़ी अजायब घर है। ये इमारत 1945 में तामीर की गई। अजायब घर में दौर कदीम के आलात हर्ब व ज़र, जंगी पैरहन, कीमती कालीन, सोने के दरवाज़े, मुख्तलिफ अनवाय अकसाम के बर्तन और इमाम रज़ा के दौर के सिक्के मौजूद हैं। इस अजायब घर में सबसे कीमती कतबा वो है
जो इमाम रजा की कब्र पर नस्ब था। इस कतबे पर सूरतुल मायदा की 55वीं आयत लिखी हुई है। ये आयत खत कूफी में कंदा की गई थी। सहन खुमैनी से गुजर कर अब हम सहन आज़ादी की तरफ जाते हैं। ये हरम मुतहर के मशरकी समत में वाक़ है। सहन के चारों तरफ बुलंद और वसी ऐवान हैं और चार बड़े दरवाजे हैं। इनमें सबसे खूबसूरत ऐवान तिला है जो मुकम्मल खालिस सोने से बनाया गया है। ऐवान तिला 20 मीटर ऊंचा है। इसे नसीरुद्दीन शाह ने काचार अहद में तामीर किया था। ये ऐवान नसीरी भी कहलाता है। इसी सहन में हरम मुतहर के इंतजामी उमूर के दफातर हैं। माजूर जायरीन की देखभाल के लिए खिदमतगार हम वक्त मौजूद रहते हैं। सहन आज़ादी से गुजर कर हम बस्ता शेख हुर्र आमिली में पहुंच जाते हैं। यहां पर दो मंजिला मेहमान सरा की इमारत है। मुअर्रखीन का कहना है कि यह जगह दौर सफवी में बनाई गई। आस्ताना कुद्स के जेर निगरानी रोजाना 4,000 और 10,00,000 के करीब सालाना जायरीन को एक वक्त का खाना दिया जाता है। इमाम रजा के खजाने की एक कसीर रकम इस मुकद्दस शहर में आने वाले जायरीन के लिए मुख्तस है। खाने में शिरकत के लिए जायरीन को मखसूस टिकट जारी किए जाते हैं। आज इस जगह पर तमाम तर जदीद सहूलतों के साथ जायरीन किराम को नजर खाने की सहूलत फराहम की जाती है। मेहमान सरा से गुजर कर हम सहन इनकलाब में दाखिल हो जाते हैं। इस सहन का पुराना नाम सहन अतीक था। ये सहन हरम इमाम रजा में बेहद खसूसियत का हामिल है। ये सबसे कदीम और पहला सहन है। इसे अमीर अली शेर नवाई ने 875 हिजरी में तामीर किया। सुल्तान हुसैन बैकारा ने सफवी दौर में तौसी दी और उसके बाद अफशारीद और काचार अदवार में सहन की तज़ीन और आराइश का काम हुआ। हरम इमाम रजा में नक्शकारी, मीनाकारी, महराब की बनावट, हर फन आपको यहाँ दर्जा कमाल पर नजर आएगा। सहन इनकलाब के इस बुलंद बाला दरवाजे पर जो नक्शकारी की गई है उससे भरपूर मानवीयत आशिकारा है। सहन इनकलाब के मशरकी हिस्से में बुलंद बाला नक्कार खाना है। हरम का मंजर देख सकते हैं। तवील अरसे से आस्ताना कुद्स रिज़वी की रिवायत है कि यहां नक्कारा बजाया जाता है। मुअर्रखीन का कहना है कि 9वीं और 10वीं सदी हिजरी से नक्कारा बादशाहों की ताकत की अलामत के तौर पर बजाया जाता था, लेकिन आज ये नक्कारा अजान फजर और अजान मगरिब से कबल बजाया जाता है। इसी सहन में एक जगह ऐसे मरीजों के लिए मखसूस है जो लाइलाज हो जाते हैं। उन्हें यहाँ लाया जाता है अल्लाह के इज़्न से और इस जगह की करामत से। जब कोई मरीज शिफायाब होता है उस वक्त भी ये नक्कारा खुशी की अलामत के तौर पर बजाया जाता है। शिफायाब होने वाले मरीज का पूरा रिकॉर्ड हरम के दफ्तर में महफूज कर लिया जाता है। हरम इमाम रजा के तमाम सहनों में पंच वक्ता नमाज अदा की जाती है जिसमें सिर्फ मर्द ही नहीं बल्कि ख्वातीन भी बराबर से शरीक होती हैं। ये एक रूह परवर मंजर होता है। सहन इनकलाब को उबूर करके हम बस्ता शेख तूसी में पहुंचते हैं। यहां पर कुतुब खाना इमाम रजा है।
इस कुतुब खाने को पूरे मुल्क के कुतुब खानों में ख़ास अहमियत हासिल है। इसकी बुनियाद 612 हिजरी में रखी गई थी। आज इसको जदीद सहूलतों से आरास्ता करके एक वसी लाइब्रेरी में तब्दील कर दिया गया है। यहाँ दुनिया की तकरीबन 57 जबानों पर मुश्तमिल किताबें हैं। ज़्यादातर कुतब फ़ारसी और अरबी में हैं। अखबारात और रसाइल का रिकॉर्ड रखने के लिए एक हिस्सा मखसूस है। 1400 मुख्तलिफ उनवानात के मुताबिक तबका बंदी की गई है। कुतब खाना 3 मंजिला इमारत पर मुश्तमिल है। यहाँ 10,00,000 से ज़्यादा किताबें रखने की गुंजाइश मौजूद है। कुतब खाना अपने मुकर्रा अवकात पर कारीन के इस्तेफादे के लिए अपनी खिदमात फराहम करता है। सहन जमहूरी इस्लामी रोज़ा इमाम रज़ा में सबसे बड़ा सहन है। इसका रकबा 57,000 मुरब्बा मीटर है और ये हाल ही में तामीर हुआ है। ये सहन नमाज जुमा और दीगर मजहबी इज्तिमाआत के लिए मखसूस है। ये क़िबला रुख और मस्जिद गौहरशाद की समत ख़याबान इमाम रज़ा की जानिब है। सहन में 4 बड़े बड़े दरवाज़े हैं। इनमें से एक सोने का है। मेहराब पर अस्माउल हुस्ना लिखे गए हैं, जो फ़न ख़त्ताती का आला शाहकार हैं। कहो कि अल्लाह हमें मुआफ़ कर दे और वही हमारे गुनाहों को बख्शने वाला है। हरम के ज़ेर ज़मीन एक वसी व अरीज़ कब्रिस्तान है। इसका नाम सामिनुल आइम्मा है। इसके कई हिस्से हैं और हर हिस्से में कई 100 कब्रें हैं। पूरे कब्रिस्तान में यकसानियत रखी गई है। हर कब्र का एक नंबर मौजूद है, जो मरने वाले के पसमानगान को दिया जाता है। इस आसानी को पेश नज़र रखते हुए कि वो जब भी ईसाले सवाब के लिए आएं, तो बग़ैर किसी दिक्कत के उस कब्र तक पहुंच सकें। इस कब्रिस्तान में दुनिया जहान से लोग सुपुर्द खाक होने के लिए लाए जाते हैं। शुक्रिया मौला रिजा। हज गरीबों का